बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आज राति सुधा लैंडफॉल करिबो बात्या मोचा। आज स्थलभाग छुईपारे बात्या मोचा अति भीषण रूप नेउछि बात्या मोचा। पवन बेग 250 रु 260 किलोमीटर रहिबा नै संभावना। तेबे फनी ठारू आउरी भयंकर हेउछि बात्या मोचा। जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारछंती आपनकर संग साथी मन को वीडियोटी को शेयर करनियंतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखछोती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे बंगोपसागर सुष्ट शक्तिशाली घूर्णिबलय बात्या मोचार लैंडफॉल प्रक्रिया आरंभ होइथा बेले आज लैंडफॉल करियो बोली पूर्वानुमान करा जाउछे। तबे मध्यरात्रि सुधा लैंडफॉल करि पारे। तबे म्यांमार ठारू 210 किलोमीटर दूर रे लैंडफॉल करियो बोली जणा पड़िछे। तबे दिग बदलाई उत्तर और उत्तर पूर्व दिगरे गति करुछि बात्या। लैंडफॉल करने समय घंटाप्रति पवन बेग 250 रु 260 किलोमीटर रहिबा नै संभावना। तेबे बर्तमान यह सुपर साइक्लोन रे परिणत हो सारी। बांग्लादेश कक्सर बाजार और म्यांमार मध्य प्राय लैंडफॉल करी बोली पूर्वानुमान कर जाइछे। तेबे यार प्रभाव रे दिल्ली समेत विभिन्न राज्य में वर्षा हेबार संभावना रही। तेबे आज मे 28 तारिख पर्यंत हिमाचल प्रदेश रे अनेक स्थान में घड़घड़ी और बिजुली मारिबार संभावना रही। सेपरि पश्चिम राजस्थान, हरियाणा, दक्षिण पश्चिम उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, महाराष्ट्र और गुजरात रे आज 18 मध्य वर्षा हेबार संभावना रही। तेबे गतकाली विलंबित राति बांग्लादेशी कर्तृपक्ष कक्सर बाजार रे 190,000 एवं चित्तगोंगा रे प्राय 100,000 लोकों को निरापत्ता को स्थानांतर करिसेंती। प्राय 500 किलोमीटर दूर रे म्यांमार वाणिज्यिक हब यांगोन रे वर्षा और पवन अनुभूत होइछि बोली सेठिकर बासिंदा कहिसेंती। तेबे बात्या परे भूस्खलन हेबार अनेक आशंका थिबारु सतर्क सूचना जारी करिछि पानीपाग विभाग। तेबे आसंता काली आहुरी भयंकर होई पारे।